हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम बात करने वाले कि लव्बर्ड्स और बजीज़ को एक साथ एक कॉलोनी में रखना चाहिए नहीं रखना चाहिए। देखिए, लव्बर्ड जो होती है बहुत ज़्यादा एग्रेसिव बर्ड होता है। वो अपने स्पीशी के अलावा किसी और स्पीशी के साथ नहीं रख सकता। लव्बर्ड को आप सिर्फ लव्बर्ड के साथ धर सकते और किसी बर्ड के साथ नहीं धर सकते, वरना लव्बर्ड उस दूसरी बर्ड को अटैक कर करके इस कदर तक अटैक करेगा कि उसको मार डालेगा। उसके अलावा कुछ भी नहीं करेगा। लव्बर्ड को आप सिर्फ लव्बर्ड के साथ रखिए। अगर आप मल्टी कॉलोनी चाहते हो क्योंकि आपके पास स्पेस नहीं है, तो आप बजीज़ और कॉकटेल्स को एक साथ रख सकते हैं। फाइट्स होते हैं इस हद तक नहीं हो कि एक दूसरे को मार डाले, 2-4 दिन तक होगी, बट अडेप्ट कर लेंगे। आप बजीज़ और कॉकटेल को साथ रख सकते हो क्योंकि कॉकटेल बजीज़ से बहुत बड़ा होता है और थोड़ा शांत होता है, तो ज़्यादा लड़ाई होगी नहीं, शांति से रह सकते हैं। मतलब लव्बर्ड को सिर्फ लव्बर्ड के साथ रखेंगे और किसी के साथ नहीं रखेंगे।